नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा खांसी की, कफ की। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो खांसी कफ के प्रमुख रूप से दो कारण होते हैं। पहला तो एलर्जी। एलर्जी के कारण हमें खांसी होती है और ऐसी खांसी बहुत दिनों तक रहती है। सूखी खांसी आमतौर पे एलर्जी के कारण होती है। और दूसरा इन्फेक्शन। इन्फेक्शन में वायरस के कारण भी खांसी हो सकती है और साथ ही साथ बैक्टीरिया मतलब जीवाणु और कीटाणु के कारण हमें खांसी होती है। जब कीटाणु और जीवाणु के संपर्क में हम आते हैं और हमारे लंग्स तक वो वायरस या बैक्टीरिया जाते हैं, वहाँ पर वो इन्फेक्शन करते हैं, जिसके कारण म्यूकस बनता है और म्यूकस जो है वो बाहर निकलता है और हमें खांसी आती है, कफ वाली। और फिर उसके बाद धीरे धीरे सूखी खांसी आने लगती है। दोस्तों, खांसी की समस्या हम सभी को होती है, खासकर बच्चों में ये समस्या बहुत ही ज़्यादा है। बच्चों को खांसी हमेशा होती रहती है, वायरस इन्फेक्शन के कारण और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण उन्हें खांसी होती है। दोस्तों, बच्चों में खांसी होती है तो हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। खांसी अमूमन दो तरह से होती है। एक तो गीली खांसी, कफ वाली खांसी, जहाँ पर कफ बहुत निकलता है और घरघराहट बहुत रहती है, कंजेशन बहुत रहता है। और एक सूखी खांसी, जहाँ पर कफ नहीं रहता और बिल्कुल इस टाइप की सूखी खांसी आती है दोस्तों। और कफ नहीं आता लेकिन खांसी बहुत तेज़ आती है, जिसके कारण हमारा सीना दर्द करने लगता है, पेट दर्द करने लगता है। सूखी खांसी में जब हम बात करते हैं तो खांसी आना चालू हो जाती है, या चलते हैं तो खांसी आने लगती है, सूखी खांसी, और बात करने में भी तकलीफ होती है। खांसी की बहुत सारी होम्योपैथिक मेडिसिन है, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। अगर आप खुद या आप अपने बच्चों को ये मेडिसिन देंगे तो उनकी खांसी पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो जो मैं मेडिसिन बताने जा रहा हूँ उसके सिम्टम्स ज़रूर आप ध्यान में रखिएगा। मेडिसिन के साथ मैं लक्षण बताऊंगा, अगर वो लक्षण मिलते हैं तो वो मेडिसिन दीजिए और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और कैसे देना है ये भी इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहली मेडिसिन है वो है एंटियम टाट या एंटीमोनियम टाटेरिकम। दोस्तों, एंटियम टाट खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। खासकर खांसी की शुरुआत गले में जो खरखराहट है और गला जो जाम हो जाता है उससे हो, गले में म्यूकस हो, गले में इन्फेक्शन हो और उसके बाद खांसी की शुरुआत हो और धीरे धीरे म्यूकस जो है, इन्फेक्शन जो है वो पूरे चेस्ट में फैल जाए और चेस्ट से रैटलिंग साउंड मतलब खरखराहट की आवाज़ आए। बहुत ज़्यादा म्यूकस, बहुत ज़्यादा कंजेशन, लेकिन जब पेशेंट जो है खांसता है तो बहुत कम निकलता है कफ। तो अगर ये लक्षण है तो एंटियम टाट बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ़ होती है, बहुत छोटी छोटी सांस वो लेता है, जब वो चलता है तो बहुत तेज़ तेज़ बार बार सांस लेता है और जितना सांस लेना चाहिए, जितना दम भरना चाहिए उतना दम नहीं भर पाता है और उसे बहुत खांसी आती है दोस्तों। खांसी जो है वो कुछ देर तक आती है, उसके बाद कुछ देर तक स्टॉप रहती है, बंद रहती है और फिर उसके बाद खांसी आती है, लेकिन कफ कम निकलता है। बच्चों में अगर घरघराहट की साउंड सुनाई दे रही हो आपको रात में, घर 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 घर, तो अगर ये लक्षण किसी को मिलते हैं खांसी में तो कैसे एंटियम टाट का उपयोग करें। सबसे पहले हम बच्चों की बात करेंगे, बच्चों को पहले रखेंगे। तो अगर कोई बच्चा 2 साल से छोटा है तो एंटियम टाट 6 पोटेंसी में उसे दीजिए। 1 चम्मच पानी में 2 बूंद डाल के दिन में 3 से 4 बार। तो 1 चम्मच पानी लीजिए, 2 बूंद एंटियम टाट 6 डालिए, उसे पिलाइए एक बार सुबह, दोपहर में, शाम को और रात को। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, 3 से 4 दिन तक देंगे तो कफ की प्रॉब्लम, खांसी की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। अगर बच्चा 2 साल से बड़ा है तो आप डायरेक्टली टंग में भी दे सकते हो और 1 चम्मच पानी में भी दे सकते हैं। एंटियम टाट 6 बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। 2 साल से लेकर 10 साल के बच्चों को एंटियम टाट 6 ही दीजिए और 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार दीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। अगर बड़ों को ये लक्षण है और खांसी की समस्या है तो एंटियम टाट आप 30 पोटेंसी में यूज़ करिए। 2 बूंद डायरेक्टली टंग में पीजिए और लगभग 3-3 घंटे में रिपीट करिए, मतलब लगभग
5 से 6 बार आप एंटियम टाट 30 2 बूंद पीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, इससे खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। कफ जो जमा हुआ है पूरा निकल जाता है और उसके बाद खांसी पूरी ठीक हो जाती है। दूसरी मेडिसिन है ब्रायोनिया एल्बा। दोस्तों ब्रायोनिया बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सूखी खांसी के लिए। दोस्तों शुरुआत में गले में इन्फेक्शन होता है और गले में खरखराहट और एक अलग सा फीलिंग गले में होता है, एक सेंसेशन होता है, गले में बहुत तेज़ दर्द होता है, गले में सूखापन। ये ब्रायोनिया का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट लक्षण है। अगर आपको गले में सूखापन लगे और पीने में कोई तकलीफ़ हो और पीने में दर्द हो या एक सेंसेशन हो, अलग सा फील हो, तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ब्रायोनिया। धीरे धीरे ये जो प्रॉब्लम है वो चेस्ट तक आती है। कफ जो है वो सूखा रहता है, लेकिन जैसे ही आप लेटते हैं वैसे ही कफ बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है, खांसी एकदम से आने लगती है लेटते से ही, और पेशेंट जो है वो उठ जाता है, उठ के बैठ जाता है। जब आप चलते हैं, थोड़ा सा भी मोशन आप करते हैं या थोड़ा सा भी बात करते हैं तो खांसी एकदम से बढ़ जाती है, सूखी खांसी आती है और बहुत ज़्यादा खांसने के बाद कफ निकलता है। दोस्तों ऐसा लगता है जैसे चेस्ट में कफ जमा हुआ है, चिपका हुआ है। खांसते खांसते अगर सीने में और पेट में दर्द होने लगे तो ब्रायोनिया बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ऐसे अगर लक्षण हैं और सूखी खांसी के लिए आप ब्रायोनिया लेना चाहते हैं तो सबसे पहले हम बच्चों से ही शुरुआत करते हैं। बच्चों को सूखी खांसी के लिए ब्रायोनिया 6CH पोटेंसी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देती है। ब्रायोनिया 6CH पोटेंसी में 1 साल से अगर छोटा बच्चा है तो 1 चम्मच पानी में 1 बूंद डाल के दिन में 3 से 4 बार यूज़ करें। और अगर बच्चे की उम्र 2 से 10 साल के बीच की है तो आप 2 बूंद ब्रायोनिया 6CH पोटेंसी में दिन में 4 बार, सुबह 1 बार पिलाएं, डायरेक्टली टंग में 2 बूंद डालें और ऐसा आप दिन में 4 बार करें, सुबह, दोपहर, शाम और रात में। ब्रायोनिया बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। बड़ों के लिए आप ब्रायोनिया 30CH पोटेंसी में यूज़ करें और 2 बूंद दिन में 3 बार पिएँ, डायरेक्टली टंग में आप डालें, सुबह, दोपहर, शाम पिएँ। इससे सूखी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है, गले का दर्द बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। गले में अगर खांसी है और गले में ही ऐसा इरिटेशन जैसा लगता है उसके बाद खांसी एकदम से आती है तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ब्रायोनिया, ज़रूर इसे यूज़ करें खांसी के लिए। तीसरी मेडिसिन है ड्रोसेरा। दोस्तों ड्रोसेरा होम्योपैथी में खांसी के लिए ही दी जाती है। अगर वूपिंग कफ है, मतलब कुकुर खांसी है, बार बार बहुत तेज़ तेज़ सूखी खांसी आना और जैसे बार्किंग साउंड होता है, बिल्कुल भों भों जैसा साउंड खांसी में आना, और ये जो खांसी है वूपिंग कफ वो काफ़ी दिनों तक रहती है और पूरा चेस्ट जो है उसमें स्पाज्म आ जाता है और एकदम से बहुत ज़्यादा खांसी आती है, सूखी खांसी आती है। और साथ ही साथ ये जो खांसी है ये पैरोक्सिमस में आती है। पैरोक्सिमस का मतलब ये होता है कि खांसी स्टार्ट हुई, कुछ देर तक बहुत तेज़ सूखी खांसी आती रही, जिससे आपका पेट भी दर्द करने लगा, आपका चेस्ट भी दर्द करने लगा, थोड़ा सा बस हल्का सा कफ आया और उसके बाद खांसी रुक जाती है। लगभग 5-10 मिनट बाद या आधे घंटे बाद, 1 घंटे बाद फिर से ऐसी ही खांसी आना चालू होती है और एकदम से खांसी आती है, फिर रुक जाती है, फिर खांसी आती है। तो ऐसी अगर खांसी आ रही हो तो ड्रोसेरा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। खासकर मैं अपने उन पेशेंट्स को देता हूँ जिनको सालों से ये खांसी की प्रॉब्लम है, सूखी खांसी की प्रॉब्लम है। खासकर एलर्जिक ब्रोंकाइटिस की अगर आपको प्रॉब्लम है और काफ़ी सालों से आपको सूखी खांसी की प्रॉब्लम है और ये ड्रोसेरा के लक्षण मिल रहे हैं तो ड्रोसेरा ज़रूर यूज़ करें। बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े भी यूज़ कर सकते हैं। तो बच्चे जिनकी उम्र 2 साल से ज़्यादा है वो ये मेडिसिन यूज़ करें और ड्रोसेरा 30CH पोटेंसी में 1 बूंद 1 चम्मच पानी में डाल के सुबह सुबह पिएं और इसे हर दिन ना पी के आप एक एक दिन छोड़ के पिएंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो 1 दिन छोड़ के सुबह सुबह 1 चम्मच पानी में 1 बूंद डाल के बच्चे को दें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ये वूपिंग कफ के लिए, सूखी खांसी के लिए। इससे प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। बड़े अगर लेना चाहते हैं तो ड्रोसेरा 30 की जगह 200 बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी और ड्रोसेरा 200 आप 2 बूंद सुबह सुबह डायरेक्टली टंग में टपकाएं, बस इतना ही करें। 1 दिन छोड़ के लेंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और इसके साथ आपको कुछ और मेडिसिन जैसे कि ब्रायोनिया लेना चाहिए या आपको हायोसैमस या कालीबिस 30 ऐसी मेडिसिन सूखी खांसी की लेनी चाहिए। तो इससे आपकी सूखी खांसी की प्रॉब्लम पूरी तरीके से
ठीक हो जाएगी दोस्तों। चौथी मेडिसिन है कफ के लिए इपिकॉक। दोस्तों इपिकॉक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है कफ के लिए, खासकर अगर कफ बहुत ज़्यादा हो और कंजेशन बहुत ज़्यादा हो, उल्टी जैसी आए लेकिन कफ ना निकले, कफ बिल्कुल भी ना निकल रहा हो, खरखर की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा हो। एंटियम टाट और इपिकॉक ये दोनों में काफ़ी समानताएं हैं। दोस्तों इपिकॉक अस्थमा के पेशेंट्स के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। सांस लेने में अगर अस्थमा के पेशेंट को तकलीफ़ होती है और ख़ासकर खरखराहट है, वीजिंग साउंड है, सीटी जैसी आवाज़ आती है, इपिकॉक का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लक्षण है। अगर ये लक्षण मिलता है किसी पेशेंट से तो ज़रूर इपिकॉक दें। दोस्तों ये लक्षण है कि पेशेंट जो है वो सांस लेता है और जैसे ही सांस लेता है वैसे ही खांसी आती है और बहुत तेज़ खांसी आती है लेकिन कफ नहीं निकलता, तो इपिकॉक ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों इपिकॉक देने के बाद जो कफ जमा हुआ है वो निकलता है और उसके निकलने के बाद खांसी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। और बार बार उल्टी जैसा लगे, ऐसा लगे फंसा हुआ है लेकिन कफ ना निकले तो इपिकॉक ज़रूर यूज़ करें। इपिकॉक बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। 1 साल से छोटा बच्चा है, बहुत ज़्यादा कंजेशन है, घर घर की आवाज़ है, तो एंटियम टाट 6CH के साथ आप इपिकॉक 6CH भी दीजिए। 1 चम्मच पानी में 1 बूंद डाल के दिन में 3 से 4 बार। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर 2 साल से बड़ा है बच्चा लेकिन 10 साल से छोटा है तो 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार एंटियम टाट 6CH के साथ इपिकॉक 6CH भी दीजिए। ये दोनों मेडिसिन एक साथ चलाएंगे, बच्चों के खांसी के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अब चलते हैं बड़ों की तरफ, तो बड़ों को इपिकॉक 30 ज़्यादा बेस्ट रहती है। इपिकॉक 30 आप दीजिए बड़ों को 2 बूंद दिन में 3 बार। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ये खांसी के लिए। फिफ्थ और बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन जो मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ खांसी के केस में, जस्टिशिया। दोस्तों जस्टिशिया के बारे में आप सभी जानते हैं, ये हर तरह की खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो कफ बहुत ज़्यादा जमा हो, म्यूकस बहुत ज़्यादा हो, खांसी सूखी आए या खांसी के साथ कफ आए, जस्टिशिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। कफ निकल ना रहा हो और सांस लेने में तकलीफ़ भी हो, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम हो या नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन के कारण कफ हो, तो जस्टिशिया ज़रूर यूज़ करना चाहिए। हमेशा जो मैंने पहले मेडिसिन चारों बताई उसके साथ आप जस्टिशिया ज़रूर दीजिए। बच्चों को और बड़ों को सभी को जस्टिशिया मदर टिंचर बहुत फ़ायदा करती है। तो जस्टिशिया मदर टिंचर बच्चों को अगर आप देना चाहें तो अगर 2 साल से छोटा बच्चा है तो 5 बूंद जस्टिशिया मदर टिंचर 1 चम्मच पानी में डाल के दिन में 2 बार सुबह शाम दीजिए। और साथ में कुछ मेडिसिन जैसे ब्रायोनिया, इपिकॉक, एंटियम टाट ये मेडिसिन भी चलाइए जिससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। 2 साल से लेकर 10 साल के बीच का बच्चा है उसे लगभग 10 बूंद जस्टिशिया मदर टिंचर 10 से 12 ml पानी में डाल के दिन में 3 से 4 बार दीजिए। इससे खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। ना सिर्फ खांसी, ये थ्रोट इन्फेक्शन के लिए, गले में जो इन्फेक्शन होता है उसके लिए भी इफेक्टिव मेडिसिन है, तो ज़रूर इसे यूज़ करिएगा, बच्चों को ज़रूर दीजिएगा। बड़ों की तरफ चलते हैं, तो अगर बड़ों को ये प्रॉब्लम है खांसी की तो जस्टिशिया ज़रूर यूज़ करिए और जस्टिशिया मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 4 बार पीजिए। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। अगर बुज़ुर्गों को प्रॉब्लम है और हमेशा कफ बनता है तो उन्हें काफ़ी दिनों तक जस्टिशिया दीजिए, और मैं तो बोलता हूँ कि देते रहिए। अगर कफ हमेशा बनता रहता है, ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारी है या COPD जैसी, अस्थमा जैसी बीमारी है, तो जस्टिशिया आप कंटिन्यू भी यूज़ कर सकते हैं। जस्टिशिया मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 2 बार कंटिन्यू यूज़ करें। ये थी टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कफ। तो ठंडियाँ आ गई हैं और कफ की प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो ये 5 मेडिसिन घर पे ले आइए और जैसे जैसे लक्षण दिखें वैसे वैसे आप ये मेडिसिन दीजिए, तुरंत आराम लगेगा और खांसी की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दिखे तो अपने फेसबुक, व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।